अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। सब तारीफ में अल्लाह ही के लिए जो तमाम जानों को पालने वाला गफूर रहीम है। क्या हाल चाल है सबका? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ। आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज मेरे लिए आया है गिफ्ट। तो गिफ्ट है मोबाइल। VIVO20SE इसकी है 8 GB इसकी रैम है, 128 GB रोम है। वीवो का है ये। तो चलिए इसकी ओपनिंग इसके अंदर क्या क्या इन्होंने दिया है। चार्जर, बहुत पसंद आया माशाल्लाह से। इसकी देखते हैं क्या प्राइस है। अभी ये न्यू आया मार्केट में भी, थोड़े दिन हुए हैं न्यू आए को। 41,500 का इसकी प्राइस है। इसका वारंटी कार्ड है। तो जिस शॉप से हम ये मोबाइल लेके आए हैं वो शॉप से हम अक्सर ही मोबाइल खरीदते रहते हैं। माशाल्लाह से बहुत ही
इंशाल्लाह। तो यूज़ करते हैं तो फिर पता चलेगा कि कैसा चलेगा। तो देखे हमने तो माशाल्लाह बहुत ही लुक्स बहुत ही ज़बरदस्त। थैंक यू सो मच वॉचिंग के लिए। ओके, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।